देखिए, कोरोना हम पर दो तरह के हमले करता है। पहला शारीरिक और दूसरा मानसिक। मानसिक हमला हमें संदेह पैदा करता है, मन में कहीं एक शक पैदा करता है, यहां तक कि हम उस इंसान से भी डरने लगते हैं जो अस्पताल से ठीक होकर घर आया है। वो इंसान जिसे डॉक्टरों ने ताली बजा करके घर भेजा है। देखा होगा आपने टीवी पर कि अस्पताल से ठीक होकर वापस आने पर घर और समाज के लोग उन पर फूलों की वर्षा करते हैं। शारीरिक लड़ाई के लिए तो दुनिया भर के जानकार कोशिश कर रहे हैं, पर मानसिक लड़ाई हमें ही जीतनी पड़ेगी। यदि हम हार गए तो कोरोना जीत जाएगा, और ये हम कभी होने नहीं देंगे। अपनों को अपनाएंगे, सही सलामत घर लाएंगे। हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल एंटिक कंप्यूटर स्टोर में। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बिल्ड करेंगे एक बहुत ही शानदार परफेक्ट पीसी जो कि है एमडी की तरफ से। तो दोस्तों आज जो हमने पीसी बिल्ड किया है वो हमने किसी गेमिंग के लिए नहीं किया है, किसी तरह की वीडियो एडिटिंग के लिए हमने आज पीसी बिल्ड नहीं किया है। आज का जो हमारा पीसी बिल्ड है वो है एक डेटा सेंटर के लिए। इस पीसी को एक ऑनलाइन सर्वर बनाया जाएगा और 24 घंटे इसको चलाया जाएगा। तो दोस्तों मेरे एक कस्टमर है, वो भोपाल में रहते हैं, उन्होंने ये पीसी बिल्ड करवाया है। लेकिन दोस्तों आप चाहे तो इस पीसी का इस्तेमाल गेमिंग के लिए भी कर सकते हैं, वीडियो एडिटिंग के लिए भी आप आसानी से इसको यूज़ कर सकते हैं, स्ट्रीमिंग के लिए, रेंडरिंग के लिए भी आप इस पीसी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों देखते हैं कि हमने कौन कौन से पार्ट्स इस बिल्ड में इस्तेमाल किए, उनकी टेक्निकल डिटेल्स क्या होगी, फीचर्स क्या होगी, प्राइस क्या होगी। उसके बाद हम इसे असेंबल करेंगे और असेंबल करने के बाद इस पर कुछ गेम प्ले करके हम देखेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला जो कंपोनेंट है इस बिल्ड का वो है प्रोसेसर सीपीयू। तो जो सीपीयू हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो है एएमडी की तरफ से आने वाला R5-3600। एएमडी का Ryzen 5 3600 प्रोसेसर हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है, जो कि वो शानदार एक गेमिंग प्रोसेसर है एएमडी की तरफ से। तो दोस्तों ये 6 कोर 12 थ्रेड्स का प्रोसेसर रहता है। इसकी जो बेसिक स्पीड है वो है 3.60 GHz एंड जो अप टू फ्रिक्वेंसी है वो है 4.20 GHz और इसकी जो कैशे मेमोरी रहती है वो है 32 MB। तो दोस्तों ये एक ओवरक्लॉक प्रोसेसर भी है, आप इसको ओवरक्लॉक भी कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर इस सीपीयू की जो कॉस्ट है वो 17,000 रुपये, 17,000 में अभी आपको ये मिल जाएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है एक मदरबोर्ड। तो जो मदरबोर्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो है गीगाबाइट की तरफ से आने वाला B450 औरस लाइट। दोस्तों ये वाला मदरबोर्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है, जो कि एक फुल साइज का ITX गेमिंग मदरबोर्ड रहता है, साथ में RGB मदरबोर्ड भी रहता है। तो बहुत बढ़िया रहता है AMD Ryzen 3600 के लिए। तो दोस्तों अगर आप इस बोर्ड के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं तो हमारा रिव्यू वीडियो देख सकते हैं। हमने इस मदरबोर्ड पे ऑलरेडी एक रिव्यू वीडियो बनाया हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पर इस मदरबोर्ड की जो कॉस्ट है वो है 10,500 रुपये, 10,500 में बोर्ड अभी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है रैम। तो रैम जो हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो है G-Skills की तरफ से आने वाली 8+8 में 16 GB, 8+8 में 16 GB रैम हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है, जो कि है 3000 मेगाहर्ट्ज की। तो दोस्तों जब भी आप पीसी बिल्ड करें तो हमेशा कोशिश करें कि मिनिमम 3000 मेगाहर्ट्ज की आप रैम इस्तेमाल करें और हमेशा 8+8 में इसको इस्तेमाल करें। 8+8 में बहुत अच्छी हमें परफॉर्मेंस मिलती है। तो दोस्तों यहाँ पे इस रैम की जो कॉस्ट है सिंगल स्टिक की वो है 3,800 रुपये, 3,800 में आपको सिंगल स्टिक की 8 GB की रैम अभी मिल जाएगी। नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो एक SSD। तो जो SSD हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो WD की तरफ से आने वाली 240 GB की M2 SSD, ये वाली हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है। तो दोस्तों मैंने पहले भी आपको बताया जब भी आप पीसी बिल्ड करते हैं तो SSD का इस्तेमाल जरूर करें। SSD का इस्तेमाल करने से हमारा सिस्टम बूस्टअप हो जाता है, काफ़ी हमें स्पीड मिलती है वीडियो एडिटिंग में, गेमिंग और स्ट्रीमिंग में। तो दोस्तों यहाँ पर इस SSD की जो कॉस्ट है वो है 3,500 रुपये, 3,500 में SSD आपको मिल जाती है। तो नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो एक हार्ड डिस्क। तो जो हार्ड डिस्क हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है वो सीगेट की तरफ से आने वाली बरकूड़ा ग्रिल 7200 RPM की 1000 GB की 1 TB की ये वाली हार्ड डिस्क हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है, जो कि 7200 RPM की रहती है। इसकी स्पीड फास्ट रहती है। तो दोस्तों यहाँ पर इस हार्ड डिस्क की जो कॉस्ट है वो है 3,500 रुपये, 3,500 में ये हार्ड डिस्क अभी आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों अगला जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है एक एयर कूलर। तो यहाँ पर जो हमने एयर कूलर इस्तेमाल किया है वो है कूलर मास्टर की तरफ से आने वाला T20, ये वाला कूलर हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है। तो दोस्तों यहाँ पे कस्टमर को स्टोव कूलर नहीं चाहिए था तो हमने ये वाला एयर कूलर इस्तेमाल कर दिया है। तो दोस्तों यहाँ पे इस जो कूलर की कॉस्ट है वो 1,000 रुपये, 1,000 में आपको मिल जाएगा। तो नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है पावर सप्लाई SMP। तो जो पावर सप्लाई हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है वो है सर्कल की तरफ से आने वाली 650 वाट की, ये वाली हमने पावर सप्लाई इस बिल्ड में इस्तेमाल की, जो कि वो शानदार रहती है, बढ़िया रहती है, सफिशिएंट है इस बिल्ड के लिए, सारे पार्ट्स को हैंडल कर लेगी आसानी से। तो दोस्तों यहाँ पर इस SMP की जो कॉस्ट है वो 5,000 रुपये, 5,000 में ये वाला SMP अभी आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट इस बिल्ड का वो है कैबिनेट। तो जो कैबिनेट हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो थर्मल टेक की तरफ से आने वाला V250। दोस्तों एक ARGB कैबिनेट रहता है, इसके अंदर 4 फैन रहते हैं, जो आगे के 3 फैन रहते हैं वो पूरी तरह से ARGB रहते हैं और पीछे का जो एक फैन रहता है वो नॉन RGB रहता है। तो बहुत शानदार ये कैबिनेट रहता है, साइड से पूरा ट्रांसपेरेंट रहता है, आगे से भी ट्रांसपेरेंट रहता है, साइड में इसमें टेम्पर्ड ग्लास रहता है और आगे इसमें एक्रिलिक की प्लेट रहती है।
तो दोस्तों बहुत ही शानदार कैबिनेट है थर्मल टेक की तरफ से। तो दोस्तों यहाँ पे इस कैबिनेट की जो कॉस्ट है वो है 6,250 रुपये, 6,250 में कैबिनेट आपको मिल जाता है। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है ग्राफिक्स कार्ड। तो जो ग्राफिक्स कार्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो है MSI की तरफ से आने वाला RX 580 8GB DDR5 ग्राफिक्स कार्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है। तो दोस्तों ये वाला ग्राफिक्स कार्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया जो कि 8GB DDR5 मेमोरी वाला रहता है, बहुत शानदार रहता है गेमिंग के लिए, वीडियो एडिटिंग के लिए और स्ट्रीमिंग के लिए काफी सफिशिएंट ये रहता है। तो दोस्तों यहाँ पर इस ग्राफिक्स कार्ड की जो कॉस्ट है वो 15,000 रुपये, 15,000 में अभी आपको ये मिल जाएगा। तो दोस्तों हमने देख लिया है कि हमने कौन कौन से पार्ट्स इस बिल्ड में इस्तेमाल किए हैं, उनकी टेक्निकल डिटेल्स हमने देख ली है। तो आइए दोस्तों अब हम इस पीसी को असेंबल करते हैं और असेंबल करने के बाद देखते हैं कि कैसा दिख रहा है, इसका लुक कैसा है, इसकी परफॉर्मेंस कैसी है। इसके बाद हम इस पर कुछ गेम प्ले करके इसके बेंचमार्क को चेक करेंगे। तो आइए दोस्तों देखते हैं।
location and secure the area. Contract complete. Recon intel secured. तो दोस्तों जैसे कि आपने देख लिया है, हमने इस पीसी को असेंबल कर लिया। असेंबल करने के बाद बहुत शानदार लग रहा है, बहुत परफेक्ट की लुक दे रहा है, अट्रैक्टिव हमने आज एक गेमिंग पीसी बनाया है। दोस्तों यहाँ पे जो हमने कैबिनेट इस्तेमाल किया उसकी वजह से इस पीसी का जो लुक है बहुत ही शानदार आ रहा है। हमने जो कैबिनेट बिल्ड में इस्तेमाल किया वो एक फुली ARGB कैबिनेट है, तो आज हमने एक फुली RGB पीसी बनाया है। तो दोस्तों अगर परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो बहुत शानदार ये परफॉर्म कर रहा है, आसानी से आपकी वीडियो एडिटिंग और गेमिंग करा देगा। हमने इस पर कुछ गेम प्ले करके भी देख लिए, तो बहुत आसानी से अल्ट्रा में, हाई एंड में इसमें गेमिंग हो जा रही है। तो दोस्तों हम बात करते हैं कॉस्ट की। जो कंपोनेंट हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया उनकी इंडिविजुअल कॉस्ट क्या है, पूरे सीपी की कॉस्ट कितनी है। तो दोस्तों जो प्रोसेसर हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 17,000 रुपये। 17,000 में आपको प्रोसेसर मिल जाएगा, CPU मिल जाएगा। और जो मदरबोर्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 10,500 रुपये। 10,500 में आपको बोर्ड मिल जाएगा। और जो रैम हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 7,600 रुपये। 7,600 में आपको रैम मिल जाएगी। जो SSD की कॉस्ट है वो है 3,500 रुपये। 3,500 में आपको SSD मिल जाएगी। जो हार्ड डिस्क हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 3,500 रुपये। 3,500 में आपको हार्ड डिस्क मिल जाएगी। और जो कैबिनेट हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 6,250 रुपये। 6,250 में आपको कैबिनेट मिल जाएगा। और जो SMPS हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 5,000 रुपये। 5,000 में आपको SMPS मिल जाएगा। और जो ग्राफिक्स कार्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 15,000 रुपये। 15,000 में आपको ग्राफिक्स कार्ड मिल जाएगा। और जो कूलर हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 1,000 रुपये। 1,000 में कूलर आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों पूरे जो सीपी की कॉस्ट है वो 70,000 रुपये। 70,000 में ये पीसी बनके कंप्लीट हुआ, जो कि वो शानदार है इस बजट के अंदर। तो दोस्तों अगर आप भी कोई पीसी बिल्ड करना चाहते हैं, कोई गेमिंग पीसी, कोई वीडियो एडिटिंग पीसी या किसी भी तरह का आप कंप्यूटर खरीदना चाहते हैं, या फिर ये वाला आप कंप्यूटर परचेस करना चाहते हैं, तो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, हमें कॉल कर सकते हैं, हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, या फिर हमारी वेबसाइट www.ondoorcomputer.com पर विजिट कर सकते हैं। या फिर अगर आप भोपाल में रहते हैं तो हमारे स्टोर पर विजिट कर सकते हैं, जो कि लोकेटेड है लालघाटी स्क्वायर भोपाल पर। और अगर आप भोपाल में नहीं रहते हैं, भारत के किसी भी कोने में रहते हैं, तो हमें कॉन्टैक्ट करके हमें ऑर्डर दे सकते हैं। हम आपका पीसी आपके घर पर डिलीवर करवा देंगे विदिन 7 डेज। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो आपसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इसी तरह की वीडियोस और भी देखना चाहते हैं कंप्यूटर के बारे में तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।